काला साहब फिटिंग कर रहे हैं हमारे, ये देखें जी काला जी इधर, ये भट्ट साहब ये देखें हमारे बहुत कारीगर हैं, फिटिंग की है भट्ट साहब ने हमारी। आपको भट्ट साहब की फिटिंग चेक करवाते हैं, ये तो चेक करें जी, ये देखें ये भट्ट साहब ने हमारी फिटिंग की हुई है इंटरनेशनल तरीके से। भट्ट साहब ने देखें ये 32 की एल्बो, साथ आगे 40 की फिटिंग, और ये हमारे भट्ट साहब बैठे हैं। ये है जी भट्ट प्लम्बर, काला प्लम्बर, ठीक है। तो ये देखें जी ये चेक करवा रहे हैं आपको। वो काम करने कोई खाला जी का नहीं वाड़ा हैगा, काम करने वास्ते मेहनत करनी पैंदी है बेटा, सड़ना नहीं है, मेहनत करनी है। हम थले डिगांगा बाकी इन्नी बड़ी है देखो जी, बाकी साड़ी नमाज का टाइम हो गया तो वेले टाइम तुहाडे नाल गल करांगे दोबारा।